कफ के साथ ब्लड आना बहुत सारे सीरियस प्रॉब्लम्स जैसे टीबी, सीरियस इन्फेक्शंस या फिर लंग कैंसर जैसे बड़ी बीमारियों का प्रॉब्लम हो सकता है। सिर्फ मेडिसिन लेना या वेट करना रिस्की हो सकता है। कभी कभी ज्यादा ब्लीडिंग होने से लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन भी हो सकती है। इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी में एंजियोग्राफी के थ्रू एग्जैक्ट सोर्स ऑफ ब्लीडिंग आइडेंटिफाई किया जा सकता है और उस एग्जैक्ट ब्लीडिंग सोर्स को एंजियोग्राफी के थ्रू एम्बोलाइजेशन करके ब्लीडिंग बंद किया जाता है। ये एक मिनिमल इन्वेसिव ट्रीटमेंट ऑप्शन है जिसमें लॉन्ग हॉस्पिटलाइजेशन की भी जरूरत नहीं होती है। इसलिए ब्लड मिक्स्ड कफ को इग्नोर ना करें और आज ही कंसल्ट करें इंटरवेंशन रेडियोलॉजिस्ट को फॉर प्रॉपर इवैल्यूएशन।